એકાદશી કે જેની મધ્યરાત્રિએ શિવલ્લભને ચિંતા ઉપજી છે કે જીવ તો દોષ સહિત છે અને પૂર્ણ પુરુષોત્તમ નિર્દોષ છે તો આવા જીવનો ઢાકોજી સાથે સંબંધ કેવી રીતે થશે અને શ્રી ઠાકોરજી પ્રગટ થયા છે બ્રહ્મ મંત્ર આપીને આપે કહ્યું છે કે જે જીવને આપ આ મંત્રનું દાન કરશો તેનો હું અંગીકાર કરીશ અને ક્યારેય ત્યાગ નહીં કરું આ પ્રસંગ તો આપણે જાણીએ છીએ પણ તે પહેલાં શું થયું હતું શ્રી વાર્તા સાહિત્યમાં પવિત્રનો પ્રસંગ આપ્યો છે श्रावण शुक्ला एकादशी के दिन आप आचार्य जी महाप्रभु जी श्री दामोदर दास जी को साथ लेके रमण रेती की और पधारे तब श्री दमला जी से आज्ञा किए जो दमला तू यहां बैठियो हो हाँ अब ही आवत हो यह आज्ञा करी आप श्री वल्लभ प्रिया जी अपनो निज स्वरूप जो लीला में है सुधारण करी लीला स्थली में पधारे ता समय श्री ठाकुर जी श्री स्वामी जी को वेश धराए हते और श्री स्वामिनी जी श्री ठाकुर जी को वेश धारण किए बराजे हते श्री वल्लभ प्रिया जी श्री चंद्रावली जी की निकुंज में प्रथम पधारे श्री चंद्रावली जी देखत ही उठी के अति आनंद में मग्न आधी गादी पे पधराए कहे जो आपको वियोग अब सयो नहीं जाए फेरी आप सबन को साथ लेके शयमुना जी के निकुंज में पधारे शयमुना जी अति हर्ष से मिले आधे सिंहासन पर पधराए कहे अब अब आप बेगी लीला में आए सबन को सुख देव तहाते ते शयमुना जी को साथ लेके श्री कुमारी कान के निकुंज में पधारे तहा हूँ सबन सो मिली के सब बेले भये फेरी श्री स्वामिनी जी के निकुंज में पधारे श्री स्वामिनी जी ने सुनी के शिवाल्ला प्रिया जी पधारे सो तत्काल श्री ठाकुर जी को वेश किए हते सो वड़ो करी के अपनो निज श्रृंगार साड़ी लहंगा धराए निकुंज चौक में पधारे दौरी के श्रीकंठ सो मिली के भेटे श्री स्वामी जी कहे हो तो आपको जान न देऊंगी ऐसी प्रेम की बात करत रस में मग्न भय यहाँ निकुंज में श्री ठाकुर जी जो श्री स्वामी जी को स्वरूप धारण किए हते सो अकेले ही बिराजे इतने में भोग को समय भयो श्री जी की सखी चौरासी हजार बारह वर्ष की है भोग सामग्री थार में साजी के लाई हा ऐसी मर्यादा है जो जा निकुंज में भक्त के मनोरथ की सामग्री आवे सुप्रथम श्री स्वामी जी के दृष्टि सो अंगीकार हो पाछे युगल स्वरूप मिली के अरोगे यहाँ श्री ठाकुर जी श्री स्वामी जी स्वरूप सो बिराजे देखे तीन सकिन को बोध न भयो जो श्री ठाकुर जी है श्री स्वामीनी जी जान सकल सामग्री आगे धरी श्री ठाकुर जी सबन के संग विहार करवे लगे श्री स्वामी जी भीतर पधारी देखत ही श्री ठाकुर जी तो दूसरी निकुंज में पधारे डरपी के जो मती कहूँ मान होए और सखी सब चक्रत ठाड़ी रही तब श्री स्वामी जी आज्ञा किए जो ऐसो अनुचित कार्य कियो तासो बूतल पे पधारो तब यह बात जी ने सुनी सब महा चिंता हुई जो आप कहा करिए युद्ध को युद्ध गयो आप अकेले रह गए तब शिवाल्ला प्रिया जी ने श्री जी को चिंता तुर जानी एक उपाय कियो सुत को पवित्रा सिद्ध कर श्री स्वामी जी के श्रिय वर्ण केसर सो रंगी के श्री स्वामी जी के पास पधारे श्री स्वामी जी को प्रथम धराये प्रसादी श्री ठाकुर जी को धराये अभिप्राय कहा जो चौरासी हजार तीन को महावीर हो सो तिनको आप पवित्र द्वारा फेरी के अंगीकार कराए या चतुराय देखी श्री स्वामी जी बहुत प्रसन्न भय ताही समय सखीन की सोलह वर्ष की अवस्था हो ती वह करी रस परिपक्व भयो तब प्रभु अंगीकार किए, तब श्यामनाथ जी प्रसन्न हुए कहे आपने मेरी सखीन को अंगीकार करायो, तासो अब मैं हूं जो जीव आपके शरण आवेंगे तिनको अंगीकार कराऊंगी नवीन लीला उपयोगी तन देऊंगी ऐसा मिली के अति प्रसन्नता विदा होए के आप बाहर पधारे सोशी दामोदरदास जी सो यह सब वृत्तांत कहे ताही रात्रि को श्री ठाकुर जी पधार के ब्रह्म संबंध की आज्ञा किए और तब श्री दामोदरदास जी को प्रथम ब्रह्म संबंध को दान भयो तो आवे रीति तत्पर बन्या छे बदा स्वरूपो કે જે જીવ ભૂતલ પર આવ્યા છે તેને ફરીથી તેના સ્થાનમાં પ્રાપ્ત કરાવવા માટે શ્રી વલ્લભ શ્રી અમનાજી આ રીતે પ્રયત્ન કરી રહ્યા છે તો પવિત્ર એકાદશીના મધ્યરાત્રિએ શ્રીજી પ્રગટ થયા છે અને પવિત્ર દ્વાદશના પ્રથમ બ્રહ્મ સંબંધ દામોદરદાસ હરસાનીજીને શ્રી વલ્લભે કરાવ્યું છે शिवल्लभा की जय